السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين يا رب العالمين. آغاز होता है जी रकू नंबर 9 का। आयत नंबर 19 से सूरह रात चल रही है। इसके लफ्ज़ तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इस्तफहामिया है, क्या, फा पस, मन जो, अफमन क्या, पस जो, यालमु जानता है, अन्नमा अन्ना के बेशक, मा जो, अन्नमा के बेशक जो, उनजिला नाजिल किया गया, उतारा गया, इलैका आपकी तरफ, मैं रब्बिका आपके रब की तरफ से, अल हक हक है, कमन उसकी मानित जो हुआ वो, आमा अंधा है, इन्नमा बेशक, यतذक्करु यतذक्करु बाब तफाउल से है क्योंकि ता कलमा जायदा है और आइन कलमा पर तशदीद है। यतذक्करु नसीहत पकड़ते हैं, उलुल अलबाब अक्ल वाले, अल्लदीना वो लोग जो यूफूना पूरा करते हैं, वफा या रूट पड़े वफा करते हैं, पूरा करते हैं, भी अहदिल्लाहि अल्लाह ताला के अहद को, मुरक्कब इजाफी है, वला और नहीं, यनकुदूना वो तोड़ते, नून काफ और दौद रूट वर्ड है, यनकुदूना वो तोड़ते, अलमीसाका पुख्ता वादे को, वाओ सा और काफ रूट वर्ड है, मीसाका, वाओ सा काफ रूट वर्ड है, और यहाँ पर या जो है वो जेर की वजह से यहाँ पर आया या, पुख्ता वादे को, वल्लदीना और वो लोग, यसिलूना जोड़ते हैं, वाओ स्वाद और लाम रूट वर्ड है इसका, यसिलूना वो जो जोड़ते हैं, माँ जो, अमरल्लाहु हुक्म दिया अल्लाह ताला ने, भी साथ इसके जिसके, अन ये के, यूसला वो जोड़ा जाए, वो यखशौना और वो दौड़ते हैं, या खाशिन और या रूट वर्ड है, खशिया खशी इख्तियार कर मांगना, खशियत मांगना, यानी कि दौड़ना किसकी तरफ, अल्लाह ताला की तरफ, और वो दौड़ते हैं, और रब्बहुम अपने रब से, वो यखाफूना और वो दौड़ते हैं, खौफ खाते हैं, और वो सॉरी यखशौना डरते हैं, वो यखशौना और वो डरते हैं, रब्बहुम अपने रब से, वो यखाफूना और वो डरते हैं, खौफ खाते हैं, खशियत इख्तियार करना, खौफ खाना, डरना, और रब्बहुम अपने रब से, वो यखाफूना और वो खौफ खाते हैं, डरते हैं, सू अल हिसाब बुरे दिन के हिसाब से, वल्लदीना और वो लोग जो, सबरू जिन्होंने सब्र किया, इब्तिगा बागाइन और या रूट वर्ड है, बगी होना, यानी कि चाहना, यहाँ पर होगा चाहने के लिए, वजही चेहरा, यानी कि रजा चेहरा, वजही रब्बिहिम अपने रब का चेहरा या अपने रब की रजा, वक़ामुस्सलाता और वो कायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व अनफकू और वो खर्च करते हैं, मिम्मा उसमें से जो, रज़क़नाहुम रिज़्क़ दिया हमने उन्हें, सिर्रन छुपाकर, व अलानियतन और जाहिर तौर पर, जाहिर करके या छुपाकर, ठीक है, सदका छुपा कर देना चाहिए और एलानिया ज़कात अदा करनी चाहिए, व यदराऊना और वो दूर करते हैं, दाल और रा और हमजा रूट वर्ड है, व यदराऊना और वो दूर करते हैं, बिल हसनती साथ भलाई के, अस्सय्यअतु बुराई को, यानी कि बुराई को भलाई करके उनके साथ उसको दूर कर देते हैं, उलाइका यही वो लोग हैं, लहुम उनके लिए, उक़बद्दार आखिरत का घर का अंजाम है, यानी कि आखिरत का अंजाम है उनका, आखिरत का अंजाम अच्छा अंजाम है उनके लिए, आखिरत का अंजाम है वो अंजाम अल्लाह ताला बता रहे हैं, वो क्या अंजाम है उनका, जन्नत बागात हैं, अदनिन हमेशगी के, यदखुलूनहा वो दाखिल होंगे उनमें, वमन और जो कोई, सलह नेक हुआ, इस्लाह कर ली, सलह नेक हुआ, मिन आबाइहिम अपने उनके बाओ अजदाद में से, व अज़वाजिहिम और उनकी बीवियों में से, व ज़ुर्रियातिहिम और उनकी औलाद में से, वल मलाइकतु और फरिश्ते, यदखुलूना वो दाखिल होंगे, अलैहिम उन पर, मिन कुल्ली बाब हर दरवाजे से, सलामुन सलाम हो, अलैकुम तुम पर, बिमा भवजह उसकी जो, सबर तुम सब्र किया तुमने, फनिअमा तो कितना अच्छा है, उक़बद्दार आखिरत का अंजाम, आखिरत का घर, वल्लदीना और वो लोग, यनकुदूना नून क़ाफ दाद रूट वर्ड है, यनकुदूना तो तोड़ते हैं, अहदल्लाहि अल्लाह ताला के अहद को, अब दूसरे लोगों का जिक्र हो रहा है, मिन बादि मीसाक़िही बाद इसके पुख्ता अहद करने के, व यक़तऊना और वो काटते हैं, मा अमरल्लाहु जो हुक्म दिया अल्लाह ताला ने, बिही जिसका, अन यूसला के वो जोड़ा जाए, व युफसिदूना और वो फसाद बर्पा करते हैं, फिल अर्दी जमीन में, उलाइका यही वो लोग हैं, लहुम उनके लिए, अल्लानतु लानत है, वलहुम और उनके लिए, सूउद्दार बुरा घर है,
اللہ اللہ تعالیٰ یبسطو، وہ پھیلاتا ہے، اللہ پھیلاتا ہے الرزق رزق، لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہتا ہے، ویقدر اور وہ تنگ کر دیتا ہے، وفرحوا اور وہ خوش ہو گئے بالحیات دنیا، دنیا کی زندگی پر، وما الحیات الدنیا اور نہیں دنیا کی زندگی، فی الآخرتی آخرت کے بدلے میں، مقابلے میں، الا متاع مگر ایک متاع، ایک حقیر سی چیز، ایک حقیر سی چیز ہے دنیا کی زندگی، آخرت کے مقابلے میں سوائے حقیر چیز کے کچھ بھی نہیں ہے۔